अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों आज मैं आपको CG125 2022 मॉडल की क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट विद असम्बली रिप्लेसमेंट करने का तरीक़ाकार मुकम्मल जेन्युइन तरीके से बताऊंगा। तो जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन को भी दबा दिया करें ताकि हर नए आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो यहाँ पर दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। तो हमने जो क्लच बक्सा है वो खोल लिया है और क्लच प्लेटें जो हैं हम इसमें इंस्टॉल करेंगे और मुकम्मल तफसील के साथ हम यहाँ पर आपको एक एक चीज़ के बारे में बताएंगे। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ। और यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले ये आप देख सकते हैं कि हमने असम्बली को भी रिप्लेस करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हमने क्लच प्लेटों की जो एडजस्टमेंट है वो किस तरीके से करनी है। क्लच प्लेट की जो साइड होती है वो बिल्कुल नहीं होती 1 to 5 में, तो आप इसको किसी तरीके से भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो प्रेशर प्लेट में जो साइड होती है बिल्कुल ठीक है, ये वाली जो प्लेन साइड होगी ये आपने ऊपर की तरफ रखनी है यहाँ पर, और जो गोल साइड होगी थोड़ी सी गोल उसको आपने बिल्कुल नीचे की तरफ रखना है, ठीक है। तो यहाँ पर ये गोल साइड जो क्लच प्लेट की तरफ हमने फिट कर दी है, इसी तरीके से भी हम यहाँ पर दूसरी जो प्रेशर प्लेटें हैं उनकी भी एडजस्टमेंट जो है उसी तरीके से करते जाएंगे। एक क्लच प्लेट और एक प्रेशर प्लेट को हम इसी तरह से फिट करते जाएंगे। एक चीज़ और आपको बताता चलूँ कि आपने किसी भी प्रेशर प्लेट में फ़र्क नहीं डालना, आपने सेम जिस तरीके से पहले आपने फ़िट की थी उसी तरीके से आपने उसमें जो है फ़िट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर एक क्लच प्लेट को हमने थोड़ा सा घुमाकर इनके दरमियान में हमने कर दिया है, इसी तरीके से ये फ़िट होगा। असम्बली भी हमने नई डाली है, ठीक है। और यहाँ पर क्लच प्लेटों की एडजस्टमेंट आप देख सकते हैं ये ओके हो चुकी है। अब असम्बली को फ़िट करने का जो तरीक़ाकार यहाँ पर आपको नज़र आ रहा है, ये एक छोटा सा निशान, इस निशान की सीध में हमने इसको फिट कर दिया है, ठीक है। आप चाहे जहाँ पर भी 1 to 5 की जो असम्बली है ये फिट कर सकते हैं, इसका कोई इशू नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी जो अंदर क्लच बक्से के अंदर जो एक वाशल है उसको हमने जो शाफ्ट है उसके लॉक के जो बराबर में कर दिया ताकि ये जो क्लच बक्सा है ये बाहर ना निकल सके, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हम सबसे पहले ये छोटी गरारी जो है ये इसको फिट करेंगे। अगर आपके मोटरसाइकिल के क्लच बक्से में आवाज़ आ रही हो तो आप इस गरारी को जो है उसकी साइड चेंज करके भी फिट कर सकते हैं, आवाज़ ख़त्म हो जाएगी। अगर नहीं तो आप इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं, ठीक है। इसको रिप्लेस करना से पहले अगर आप उसी जेन्युइन गरारी को की साइड चेंज कर दें तो वो ज़्यादा बेहतर है, ठीक है। इसकी हमने साइड जो है वो चेंज कर दी है। अभी हम इसकी जो क्लच प्लेटें हैं वो वगैरह जो असम्बली है वो इसमें फ़िट करेंगे। तो यहाँ पर ये देख सकते हैं आपके असम्बली जो है फ़िट हो चुकी है। एक क्लच प्लेट जो है वो हमने क्लच बक्से के ऊपर जो एक छोटा सा एरिया बना है उस वहाँ पर हमने रख कर इसको फिट किया। अभी हम इसका लॉक वगैरह बिठाएंगे और इसके ऊपर स्प्रिंग वगैरह लगाकर इसको वापस फिट कर देंगे। जब आप लॉक को फिट करते हैं तो लॉक को आपने लॉक प्लास की मदद से थोड़ा सा जो है घुमा लेना, ताकि इससे ये होगा कि लॉक जो है वो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि अपनी जगह पर बैठा है या नहीं। तो इसके अलावा स्प्रिंग वगैरह भी फ़िट कर रहे हैं और इसके ऊपर जो प्लेट होती है वो भी फ़िट हो रही है, ठीक है। तो इस प्लेट की भी कोई एडजस्टमेंट नहीं होती, ये भी आप किसी भी तरीके से इसको जो है फ़िट कर सकते हैं, ठीक है। तो बाद का जब आप अपने मोटरसाइकिल की क्लच प्लेटें तब्दील करने के लिए अपने घर पर उसे खोलते हैं तो ये चीज़ आपको छोटी छोटी चीज़ें बताना बहुत ज़रूरी हो जाती हैं ताकि आपको हर काम करने में आसानी हो सके, ठीक है। तो यहाँ पर अभी हम इसकी जो ऊपर वाली प्लेट है उसको टाइट कर रहे हैं। इसी तरीके से आपने जो है 2 बोल्ट हैं उनको आमने सामने टाइट करना है, ठीक है। उसके बाद आप साइड वाले जो बोल्ट हैं उनको आप टाइट कर सकते हैं, ठीक है। तो वीडियो मुकम्मल तफसील के साथ बनाने का मकसद यही होता है कि आपको एक एक चीज़ जो है वो समझ आ सके, ठीक है। बाकी इसकी जो फिटिंग की और खोलने की एडजस्टमेंट है, कुछ सेटिंग है वो तो आपको पता ही है कि किस तरीके से आपने इस क्लच बक्से को खोलना है। यहाँ पर इसकी गोली हम ऊपर फिट कर रहे हैं और अभी इसके बाद ऑयल पंप वाला जो ऊपर कुप्पा जिसको पंजाबी में कहते हैं, ठीक है, वो हम फिट कर रहे हैं। लॉक वाशल जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं आउटसाइड आपने ऊपर की तरफ रखनी है यहाँ पर इस तरह से, ठीक है।
तो बाद मैकेनिक इसको उल्टा कर देते हैं, जिसकी वजह से ये लूज़ रहती है। ठीक है, ये नट टाइट नहीं होता। ठीक है, तो यहाँ पर इसको हम गोटी के साइड टाइट करेंगे इस नट को, क्योंकि यहाँ पर जो है दूसरा देसी जुगाड़ जो जिसको कहते हैं कि एक मुंह वाला पेचकस पुराना लेकर उसको ऐसे हथौड़ी के साथ ठोक ठोक कर जो है फिट करना, ये बिल्कुल यहाँ पर ऐसा नहीं होगा। ये होंडा CT70 में ही ऐसा हो सकता है। ठीक है, इसको हमने यहाँ पर फिट कर लिया। दूसरी साइड से हमने मैग्नेट कवर खोल कर मैग्नेट शिकंजे के साथ, जो पट्टी के साथ जो है हमने इसको ऐसे टाइट की जो है आसानी से टाइट कर रहे हैं। ठीक है, तो अभी हम इसका ऊपर वाला कवर लगाएंगे और इसके भी स्क्रू जो है वो हम लगा देंगे। तो इसके बाद हम क्लच कवर को लगाएंगे। उससे पहले हम इसके जो पैकिंग है उसको लगा लेंगे। क्लच कवर के अंदर जब क्लच कवर को आप लगाने लगें तो आपने उसके अंदर देखना है कि क्लच वर्म की जो एडजस्टमेंट है वो किस तरह से है। ठीक है, इस तरह से रखनी है आपने। ये देखें, आप मेरा अंगूठा देख सकते हैं कि मैंने क्लच वर्म को जो है किस जगह पर रखा है और क्लच कवर को ऐसे मैं फ़िट कर रहा हूँ। इसी तरीके से आपने ऐसे इसको फ़िट करना है। बहुत ही आसानी से ये अपनी जगह पर जो है बैठ जाएगा। और इसके बाद हम इसके भी स्क्रू वगैरह, हम बोल्ट जो है वो लगाएंगे और इनको फिट कर बोल्ट टाइट करने के बाद अभी हम इसकी क्लच केबल लगाएंगे। तो क्लच जो है वो ये देख सकते हैं आप ओके हो चुका है। ठीक है, अभी हम इसमें जो है किक वगैरह लगाएंगे और इंजन ऑयल जो है इसमें डालेंगे। इंजन ऑयल जो है आपने नया डालना है, पुराना कभी भी नहीं डालना। जब भी आप किसी भी मोटरसाइकिल की क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट वगैरह इंस्टॉल करते हैं तो आपने ऑयल नया ही डालना है। तो यहाँ पर ऑयल हमने डाल लिया है। एटलस होंडा का जो असल ऑयल है वो हमने लेकर डाला है। RPM की केबल भी फिट हो चुकी है और यहाँ पर देखें आप सलेंसर भी हमने इसका फिट कर दिया है। ठीक है, तो ये देखें दोस्तों कंप्लीट हो चुका है। अभी हम इस बाइक का जो है स्टार्ट करेंगे और इसकी ट्राई लेंगे, चेक करेंगे इसके क्या सूरत हाल है। ठीक है, तो फाइनली यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बाइक की जो आवाज़ है वो काफ़ी ज़्यादा बेहतर हो चुकी है पहले की निस्बत। पहले बहुत ज़्यादा आवाज़ थी, इंजन से आती थी क्लाई बक्से की। ठीक है, तो अभी हम इसकी ट्राई लेंगे और इसको चेक करेंगे इसकी क्या सूरत हाल है। तो इसी के साथ दोस्तों आज की वीडियो बस यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।